हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल है। तुम चेक कर सकते हो अज सुबह का लग इन्होंने फड़ना पिया तो बहुत औखे ही फरीचे ने। आ एक बैठे है इन्होंने फड़न लगा ना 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 टुक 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 कितने जाना ही जाना किथे जाना किथे। ये देख पकड़ लिया इसे, ये काटी रही। ओए मारांगा ही। ओए कैसे काटी कर रहे हैं, तुझे शर्म नहीं है? तुझे तो अब तुम्हारे गाठ तो छोड़ रहा हूँ। तो देख ले, कह रहा हूँ ना आराम से, नहीं कुछ कहूँगा, आराम से, बिल्कुल आराम से। तो क्या कुछ कह रहा हूँ बता। वो देख, वो भी कुछ कह रहे हैं तुझे, वैसे वो बुला रहे हैं तुझे, ठीक है। क्यों परेशान है तू, पहले ये तो बता। वो देख तुम्हारे साथ वाले तुझे बुला रहे हैं, चलो जाओ फिर। ऐसे कुछ हुआ बता। ये अब मैं इनको दाना डालने लगा हूँ, क्योंकि सुबह से ये कमरे में यशी कर रहे थे। ये अब हो गया फुल, अब ये इनको आगे रखें इनके। हाँ भाई आ जाओ, खाना खा लें। चलो आ जाए, खाना खा लें। क्यों नहीं आ रहे आप? वो देख कैसे झगड़ रहे हैं एक दूसरे के साथ। चलो खाना खा लो, अब फिर पानी लेके आऊँ आपके लिए। ये क्या मजाक है, हैं? अब इनको दाना डाल दिया, पानी लेके आते हैं और पानी रखिए। और तो वीडियो करने ही एंड। ओके।